रमेश से किसी को आपसे कुछ अर्जेंट बात करना है, पर्सनल बात करना है, तो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। हेलो रमेश जी, प्लीज़ स्पीक अप द कॉल। रमेश जी, बात को समझिए और फ़ोन उठाइए। कोई आपको कब से कॉल कर रहा है, पर्सनल बात करना चाहता है, अर्जेंट बात करना है, तो कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। रमेश जी, आप कहाँ पर बिजी हैं? कृपया जल्दी से फ़ोन उठाइए, कुछ अर्जेंट बात करना है आपसे और आप पता ना कहाँ बिजी हो। प्लीज़ स्पीक अप द कॉल।